Yes, a very good morning. So we were doing question number 5th of exercise 5.1. Up to this we have done, but the question was we have to prove that a line is having unique midpoint. That means for a line only one midpoint is there, not more than one midpoint they exist on a line. So AC is equal to half of AB, AD is equal to half of AB. Why I have written so? Because yesterday we have discussed that we'll take two midpoints of the lines. Let us take C and D both to be the midpoints of the line. So according to the previous question, we have proved, we know that if there is a midpoint on the line, then each of the part aside the midpoint will be half of the full. So I'm writing AC is equal to half of AB. And moreover, if I take D to be midpoint, then I can write AD is equal to half of AB, right? AC is equal to half of AB and AD is equal to half of AB. Two equations we have formed. AC is equal to half of AB and AD is equal to half of AB. By taking, considering C to be midpoint of AB, we are reaching the step AC is equal to half of AB. And by considering D to be the midpoint, we are reaching to the second equation, AD is equal to half of AB. Up to this, we have done yesterday. Now, what to do? Third step I have told you, that is little bit dangerous, you have to remember. But after doing the solution, that will be in your mind every time. Let me tell you. What to do? 2 minus 1 is. How to subtract the two equations? We know. How to subtract the two equations? To subtract the two equations, we have to subtract the left hand side of the equation from the left hand side and right hand side of the equations from the right hand side. See, AD minus AC is equal to half of AB minus half of AB. Now, this AD minus AC, if you look at the figure, AD may say, agar main AC line minus kar dun, what portion will be left with me? CD. So CD. And half AB minus half AB get cancelled. Answer is 0. From here, we will make the conclusion. Yahan tak note kar lo. We are having AC is equal to half of AB, then AD is equal to half of AB, then 2 minus 1 gives AD minus AC, CD is equal to 0. Value of CD, we are having it to be equal to 0. Right? Now see, if this value of CD is this 0, toh iska matlab kya hai? अगर मैं कहूं कि एक पॉइंट सी और डी के बीच में डिस्टेंस 0 हो गया तो व्हाट इट मींस, जैसे कि मैं कहूं कि दादी पहले दो घर छोड़ के मतलब चाचा के घर पे रहती थी, आजकल दादी हमारे घर पे आ गई है, तो इसका मतलब डिस्टेंस क्या हो गया दादी का हमारे घर से? 0 हो गया. अगर कोई चीज सेम चीज के साथ कंसाइड कर गई, मीट कर गई, उनके बीच में डिस्टेंस 0 हो गया, तो इसका मतलब बोथ पॉइंट्स दे विल कंसाइड विद ईच अदर. इफ दिस डिस्टेंस CD इज 0, दैट मींस व्हाट, व्हेन इट विल हैपन, दिस डिस्टेंस CD विल बिकम 0 इन व्हाट केस, विद व्हिच कंडीशन? ओनली व्हेन C कंसाइड विद D. सो वी विल राइट, दिस इंप्लाइज C कंसाइड विद D. तो हमने तो बोला था कि सी और डी के दो मिड पॉइंट्स हैं. जब दोनों कॉन्साइड ही करके दोनों सेम ही हो गए, एक दूसरे के ऊपर आके सुपरपोज कर दिया दोनों ने, तो दिस इंप्लाइज अ लाइन हैज यूनिक मिड पॉइंट. अ लाइन हैज यूनिक मिड पॉइंट. यहाँ पे आप कह सकते हो कि हमने यूज किया है यूक्लिड्स एक्सियम. कौन सा? AC इज इक्वल टू हाफ ऑफ AB, थिंग्स विद कंसाइड विद ईच अदर आर इक्वल टू ईच अदर. हाफ ऑफ AB और AC एक दूसरे के साथ कंसाइड करेंगे, दैट्स व्हाई दे आर इक्वल. ठीक है, यहाँ पे नोट कर लो दोनों पे जो हमने एक्सियम यूज किया, थिंग्स विच आर कंसाइड विद ईच अदर आर इक्वल टू ईच अदर, और एज सी एंड डी आर मिड पॉइंट वी आर राइटिंग दिस. ओके, चलिए लेट अस स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 6. Sixth question. In the figure, this figure is given to us. A, B, C, and it is D. In this figure, we are given AC is equal to BD,
एंड AB इज इक्वल टू CD, ये हमें प्रूव करना है. प्रूव दैट, टू प्रूव AB इक्वल टू CD, दिस इज गिवन टू अस. गिवन AC इज इक्वल टू BD एंड टू प्रूव AB इज इक्वल टू CD, हमें प्रूव करना है कि AB एंड CD दोनों आपस में इक्वल हैं. AC इज इक्वल टू BD इज गिवन एंड AB इज इक्वल टू CD इज टू बी प्रूव. नाउ सी, इस गिवन को अगर हम प्रूफ स्टार्ट करेंगे, टू प्रूव है तो प्रूफ लिखना पड़ेगा. स्टार्टिंग विद द गिवन, AC इज इक्वल टू BD, राइट, इट इज गिवन टू अस. इसी गिवन से हम अपने टू प्रूफ पे पहुंचेंगे. हाउ, लेट मी टेल यू. AC इज इक्वल टू BD, लुक एट BD, आई कैन राइट दिस BD एज BC प्लस CD. I can write this BD as BC plus CD. Moreover, AC can be written as AB plus BC. कोई बता सकता है कि AC को ऐसा लिखना और BD को ऐसा लिखना किस axiom की application है? Which axiom of Euclid I have used on when I am writing AC equal to AB plus BC and BD equal to BC plus CD? कौन सा axiom use कर रही हूँ मैं Euclid का यहाँ पे? AC को AB plus BC और BD को BC plus CD लिख के सिर्फ अंशिया का ही हैंड रेज होता है, बाकी पता नहीं क्या करते रहते हैं. हाँ जी अंशिया, टेल मी. थिंग्स व्हिच कोइंसाइड विद ईच अदर आर इक्वल. बिल्कुल ठीक, थिंग्स व्हिच कोइंसाइड विद ईच अदर आर इक्वल टू ईच अदर. एज एसी एंड एबी प्लस बीसी दे कोइंसाइड, देयरफॉर दे विल बी इक्वल. एज बीडी एंड बीसी प्लस सीडी कोइंसाइड विद ईच अदर, सो दे विल बी इक्वल. ठीक है, थिंग्स व्हिच विद विद व्हिच कोइंसाइड विद ईच अदर आर इक्वल टू ईच अदर. Now, I want to reach AB equal to CD. That means I have to omit these two. अब कुछ बच्चे कहते हैं cancel कर दो, कुछ बच्चे कहते हैं इधर लाके minus कर दो. No, Euclid's के axiom को use करते हुए इसको prove करना है. तो हम क्या करेंगे इसको BC को manage करने के लिए? Let me tell you. मैंने इधर से भी BC minus कर दिया और इधर से भी BC minus कर दिया. बता सकते हो विच एक्सियम, ड्यू टू विच एक्सियम आई कैन सब्ट्रैक्ट BC फ्रॉम बोथ साइड्स. आगे हम करते रहते हैं, मैथ्स में हमने बहुत बार किया, सेम थिंग दोनों तरफ से सब्ट्रैक्ट होती है, पर कभी अपने दिमाग में आया ही नहीं कि कहीं ना कहीं हम यूक्लिड हमेशा यूज करते आए हैं. हाँ जी जिया, यू टेल विच एक्सियम. If equals are subtracted from equals, the remainder are equal. बिल्कुल ठीक, if equals are subtracted from equals, the remainders are equal. Mention here. If equals are subtracted from equals, the remainders are equal. Equals are subtracted from equal, then remainders are equal. Now you can get it cancelled. BC plus BC minus BC plus BC minus BC cancel ho gaya. You are having AB equal to CD, and this was what you want to prove. Very easy. Starting with the proof, using the concept of the line, break kar diya. Konsa axiom? Things which coincide with each other are equal to each other. Then sub BC ko manage karne ke liye, BC ko bhagane ke liye, dono taraf se BC subtract kar diya. And mentioning the reason that if equals are subtracted from equals, the remainders remain the equal. This is what we want to prove, that AB equal to CD, and hence prove. चलिए, let us start with question number 7. Question number 7. The axiom 5 in the list of Euclid's axiom considered a universal truth. Note that the question is not about the fifth postulate. Why? Why the axiom number 5 of Euclid's axiom considered to be the universal truth. हमें reason बताना है कि हम उसको universal truth क्यों कह सकते हैं. आपको मैंने बताया था कि axiom को as such जो book में number दिया हुआ है याद करने की कोई जरूरत नहीं है, but question में उसने बोल दिया axiom 5. Actually what happened, जो axiom 5 Euclid की book में है ना, जो Euclid की अपनी book है, और जो जिस तरह से उसने आपकी book में mention किया हुआ है, fifth axiom उसके accordingly बन रहा है, whole is greater than the part.
एक्चुअली वो नंबर कोइंसाइड कर गया, दैट मींस यूक्लिड की बुक का फिफ्थ एक्सियम और आपकी बुक का फिफ्थ एक्सियम एक ही है, दैट्स व्हाई ही इज टेकिंग एक्सियम 5. तो यहाँ पे एक चीज मैं बताना चाहूंगी, बुक वाले एक्सियम्स का नंबर भी इस हिसाब से आप याद ही कर लो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली, अदरवाइज किसी क्वेश्चन में ऐसा आप मेंशन नहीं करोगे, आपने पूरा का पूरा एग्जाम लिखना है, ये नहीं लिखना एग्जाम 1 यूजिंग एग्जाम 2, ऐसे नहीं लिखोगे. सिर्फ इस क्वेश्चन को अगर हम देखें थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी हो रहा है, बट बुक में और इस बुक में क्योंकि नंबर सेम है इसलिए उसने एग्जाम 5 बोल दिया. व्हाट इज एग्जाम 5 अकॉर्डिंग टू आवर बुक? द होल इज ग्रेटर देन द पार्ट. The whole is greater than the part. Why we take it to be the universal truth? Write down the reason. Because this statement is true for every condition. In the whole world, पूरे वर्ल्ड में ये जो कंडीशन है ये आप किसी पे भी लगा लो, होल इज ग्रेटर देन द पार्ट. आपने अपने शॉपिंग के थैले में से थैले को देखो तो उसका वेट आपकी अलग अलग चीजों के वेट से ग्रेटर होगा, राइट? आप किसी नंबर को स्प्लिट कर दो पार्ट में, नंबर विल बी ग्रेटर देन द इंडिविजुअल नंबर, राइट? आप यू कैन से एक रूम का वॉल्यूम ले लो और उसमें पड़ी हुई चीजों के वॉल्यूम के साथ कंपेयर करो तो रूम का वॉल्यूम चीजों के वॉल्यूम से, हर एक चीज के वॉल्यूम से बड़ा होगा. दिस इज ट्रू फॉर ईच एंड एवरी कंडीशन इन द होल वर्ल्ड. दैट्स व्हाई यूक्लिड्स फिफ्थ एक्सियम, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड अ यूनिवर्सल ट्रूथ. दिस कैन बी कंसिडर्ड अ यूनिवर्सल ट्रूथ. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट एक्सरसाइज 5.1. So 5.2, it consists of two questions. But before 5.2, certain things we have to remember. कम ही है 5.2 की बातें पर करनी पड़ेंगी क्योंकि बुक में है. चलिए, let us start. But on the basis of what 5.2 has been designed, you see the heading on the page number 86, equivalent version of Euclid's fifth postulate. Equivalent version of Euclid's fifth postulate. Euclid के fifth postulate के equal बहुत सारे version दिए गए हैं. इसका क्या मतलब होता है कि जैसे आप कहते हो कि मैंने ये वाली movie देखी, वो मैंने जो पुरानी movie देखी थी वो भी उसके जैसी थी. जैसे इस movie के बहुत सारे version है, बहुत सारी movies इसके जैसी same है, वैसे ही Euclid के fifth postulates के भी आपको बहुत सारे versions मिल जाएंगे जो कि आपको काफी हद तक यूक्लिड के फिफ्थ पोस्टुलेट के इक्वल लगेंगे. कैसे देखें जरा, बुक में देखना. और इनमें से बहुत सारे इक्विवेलेंट वर्जन मिलेंगे और उनमें से हम जो डिस्कस करेंगे वो है प्ले फेयर एक्सियम. प्ले फेयर एक्सियम इज वन ऑफ द एक्सियम which is almost similar to Euclid's fifth postulate. आपको याद होगा जब मैंने Euclid fifth postulate discuss किया था, bracket में मैंने लिखा हुआ था Playfair axiom. That means Playfair axiom is almost same as Euclid's fifth postulate. Who have discovered it? You can see on your book. Scottish mathematician John Player. John Player ने इसको discover किया, इसको explain किया. उसके नेम के आफ्टर ही इसका नाम पड़ा प्ले फेयर एक्सियम. हु हैव डिस्कवर्ड प्ले फेयर एक्सियम? स्कॉटिश मैथमेटिशियन जॉन प्लेयर हैज डिस्कवर्ड प्ले फेयर एक्सियम. अब ये प्ले फेयर एक्सियम है क्या? जिसको फिफ्थ पोस्टुलेट आता है उसके लिए प्ले फेयर एक्सियम बिल्कुल मुश्किल नहीं है. लेट मी एक्सप्लेन व्हाट द प्ले फेयर एक्सियम इज. पता चला इक्विवेलेंट वर्जन बहुत सारे हैं यूक्लिड के फिफ्थ पोस्टुलेट के. वन ऑफ देम इज प्ले फेयर एक्सियम. That we are going to discuss. What is Playfair axiom? Playfair, वैसे अगर word में देखें तो हमें word to word इसका meaning देखें, इसका मतलब कोई भी game हो, कुछ भी हो, हमें fair खेलना चाहिए. Play the game in a fair way. Playfair axiom,
राइट. चलिए क्या कहता है, फॉर एवरी लाइन एल एंड फॉर ए गिवन फॉर एवरी पॉइंट पी नॉट लाइंग ऑन एल, फॉर एवरी लाइन एल एंड फॉर अ पॉइंट पी नॉट लाइंग ऑन एल, देयर एग्जिस्ट अ लाइन यूनिक लाइन एम, देयर एग्जिस्ट अ यूनिक लाइन एम passes through P, passes through P and parallel to L. For every line L and for a point P not lying on L, there exists a unique line M passes through P and parallel to L. देखो ध्यान से. For every line L, आप अपने सामने L कोई line लो. For a point P not lying on L, एक point P लो जो कि L पे नहीं लेना, कहीं और ले लो, यहाँ ले लो. दो चीजें लेनी है, one is a line, another is a point which doesn't lie on the line. There exists a unique line, this is very important, unique line. There exists a unique line M passing through P, P से pass करती हुई एक unique line M आएगी and which will be parallel to L. मतलब कि एक लाइन के पैरेलल कम से कम एक दूसरा एक पॉइंट हमने लिया जो कि लाइन पे नहीं है, उस पॉइंट से निकलती हुई एक लाइन, एक यूनिक लाइन जरूर आएगी जो कि गिवन लाइन के पैरेलल होगी. बट इज प्ले फेयर एक्सियम, लेट अस स्टेट इट वंस अगेन. फॉर एवरी लाइन एल एंड फॉर ए गिवन पॉइंट पी विच इज नॉट लाइंग ऑन एल, देयर एग्जिस्ट अ यूनिक लाइन विच पासेस थ्रू पी एंड विच विल बी पैरेलल टू एल. For every line L and for a given point P not lying on L, there exists a unique line M passes through P parallel to L. ठीक है? This is called Playfair axiom. इसको हम बोलते हैं Playfair axiom. आप देखो जरा अपनी बुक की बॉटम पे, this result can also be stated as two distinct intersecting lines cannot be parallel to the same line. इसका एक another version पेपर में आ सकता है. ये वाला version लिख के आपको बता कह सकता है, राइट डाउन इट्स अनदर वर्जन ऑल्सो. कैसे, इसको दूसरी तरह से उसने एक्सप्लेन किया, दिस स्टेटमेंट कैन बी स्टेटेड एज टू डिस्टिंक्ट इंटरसेक्टिंग लाइंस कैन नॉट बी पैरेलल टू सेम लाइन. इस रिजल्ट को, प्लेफेयर एक्सियम को ऐसे भी स्टेट किया जा सकता है. अब मैं समझाती हूँ कैसे दोनों सेम है. Two distinct intersecting lines cannot be parallel to same line. देखना जरा, ये P point है, ये line M है. मान लो मैंने M से P से ही निकलती हुई एक और line Q ली. M and Q they are intersecting. They are two distinct intersecting lines. इन दोनों में से M तो L के parallel हो रही है. क्या Q L के parallel है? No. This is what I want to say. Two distinct intersecting line, दो अलग अलग lines which are passing through the same, naturally intersecting line है तो same line में से, same point में से pass कर रही है, which are passing through point P, same point, they are not parallel to the same line. दो अलग अलग lines जो कि intersecting है वो same line के parallel नहीं हो सकती, right? एक point से निकलती हुई सिर्फ एक ही line दूसरी line के पैरेलल हो सकती है. एक पॉइंट से निकलती हुई दो तीन चार इकट्ठी लाइन मिलके अगर किसी लाइन के पैरेलल होना चाहें तो इट इज नॉट पॉसिबल. दिस इज कॉल्ड प्लेफेयर एक्सियम. ठीक है, इज इट ओके? बताओ, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बच्चों को लगता है क्योंकि चीजें इधर उधर से घूम के लैंग्वेज इसकी थोड़ी डिफिकल्ट हो जाती है यूक्लिड की. अदरवाइज नथिंग इज लाइक दैट. For every line L and for a point P not lying on L, there exists a unique line passing through P which will be parallel to L. Or in other words, if two distinct lines passing through the same points, they can't be parallel to the same line. This is the other words definition of the Playfair axiom. ठीक है? चलिए, this is all about with the concept of 5.2. Let us start exercise 5.2.
फर्स्ट क्वेश्चन अभी मैं दो मिनट के लिए रुक के करवाती हूँ, पहले मैं सेकंड क्वेश्चन, क्योंकि अभी अभी डिस्कस किया सेकंड क्वेश्चन तो वही करवाती हूँ. Does Euclid's fifth postulate implies the existence of the parallel lines? Explain. अब एक चीज और, मैंने अभी अभी आपको बताया प्लेफेयर एक्सियम काफी हद तक यूक्लिड के फिफ्थ पोस्टुलेट का इक्विवेलेंट वर्जन है. क्यों? क्योंकि प्लेफेयर एक्सियम में भी पैरेलल लाइंस की बात होती है और यूक्लिड का फिफ्थ पोस्टुलेट पैरेलल लाइंस की तरफ हमें लीड करवाता है. कैसे? इस क्वेश्चन में देखेंगे. Does Euclid's fifth postulate implies the existence of the parallel lines? Explain why. चलो पहले फर्स्ट ही करते हैं क्योंकि इसके साथ लिंक है. How would you rewrite Euclid's fifth postulate so that it would be easier to understand? Euclid के fifth postulate को ऐसे लिखो कि समझना आसान हो जाए. कुछ नहीं है, हम लिख देते हैं. Write down if L and M are two lines and P falls on it. Line P falls on it such that angle 1 plus 2 less than 180, then L and M will meet when produced. On the same side of angle 1 and angle 2. On the same side where angle 1 and 2 angle 1 and 2 are. देखो सीधी सी बात है, यूक्लिड के फिफ्थ एक्सियम पोस्टुलेट को मैंने फिगर के अकॉर्डिंग, आप नीचे लिख दो, पहले लिखो एज अकॉर्डिंग टू फिगर. इन द फिगर if L and M are two lines and a line P falls on them such that 1 plus 2 same side pe jo angle bane their sum is less than 180, unka sum less than 180 hai, then L and M will meet on producing, when produce on the same side where 1 and 2 are. yahi to Euclid ka fifth postulate tha, maine usko apni wording mein easy bana ke explain kar diya, nothing else. He says how you can write Euclid's fifth axiom, a postulate, so that it can easy to learn. So I'm writing in front of you. Using the figure, you can say this. ठीक है? चलो next. Does Euclid's fifth postulate imply the existence of the parallel lines? क्या यूक्लिड का फिफ्थ पोस्टुलेट पैरेलल लाइंस की एग्जिस्टेंस को बताता है? कोई एक्सप्लेन कर सकता है? क्या यूक्लिड के फिफ्थ पोस्टुलेट से पैरेलल लाइंस की एग्जिस्टेंस होती है? अंशिया और कोई? गुरलीन आप नहीं बता सकते हो, बड़े अच्छे से सुनते हो और बार बताओ आप. गुरलीन यू शुड ट्राई. गुरलीन, दीपाली, ध्वनि, ईशानी, जपजी, ऑल आर गुड, दे शुड ट्राई. मान्यावीत, वही दो चार बच्चे बस हैंड रेस करते हैं. जानवी एंड जिया, जे जे सिस्टर्स, यू ट्राई. क्या यूक्लिड के फिफ्थ पोस्टुलेट से पैरेलल लाइंस की एग्जिस्टेंस का पता चलता है? अंशिया को छोड़ के एनीवन एल्स? जे जे सिस्टर्स आर रेजिंग हैंड. हाँ जी जानवी, जिया बोलो. यस मैम, एज इन द फिफ्थ पोस्टुलेट इट इज स्टेटेड दैट द टू लाइंस इफ आर नॉट पैरेलल देन द सम ऑफ द कोइंटीरियर एंगल विल नॉट बी 180 डिग्री, विल बी लेस देन 180 डिग्री. सो इफ द लाइंस विल बी पैरेलल देन द सम विल बी इक्वल टू 180 डिग्री. बिल्कुल ठीक. इफ द सम ऑफ द कोइंटीरियर एंगल्स, दैट मींस एंगल्स ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल, वो ट्रांसवर्सल बन जाती है लाइन. If their sum it becomes 180, then एकदम से पिक्चर बदल जाएगी और जो दो लाइंस नॉन पैरेलल दिखा रहा है यूक्लिड्स का फिफ्थ पोस्टुलेट, दैट विल बिकम पैरेलल. सो हाउ वी विल राइट दिस आंसर? वी राइट यस, यूक्लिड्स फिफ्थ पोस्टुलेट
Euclid's fifth postulate implies the existence of parallel lines as if some of the angles made by the line which falls on another two lines made some of the angles made on the same side made on the same side by the line which falls on another two lines becomes 180, then the two lines become parallel. Seedhi si baat, hum kehte hain, it implies the existence of the parallel lines, kyunki agar some of the angles made on the same side by the line, जो line दूसरी line के आके ऊपर गिर रही है उसमें उनके ऊपर fall कर रही है अगर उसके द्वारा अगर वो line same side पे जो angles बनाती है अगर उनका sum 180 हो जाता है तो हमने 6, 7, 8 सारी classes में हम पढ़ के आए हुए हैं then they are called co-interior angles which are supplementary then the lines becomes parallel that's why it can be said that Euclid's first postulate it leads to the existence of parallel lines So this is all about the chapter. The chapter is, you can say, something like थोड़ा सा difficult था हम कह सकते हैं but इतना भी नहीं कि हम उसको ऐसे कहें कि बहुत मुश्किल है थोड़ा सा interest के साथ पढ़ोगे तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा तो जिया जान भी कह रही थी कि वो कहानी हमें समझ में नहीं आई थी जो कहानी आपने स्टार्टिंग में करवाई थी तो एक बार मैं उसको रिपीट कर देती हूँ जस्ट आई वॉज टेलिंग यू दैट हाउ ज्योमेट्री इट हैज बीन यूज इन द प्रीवियस पीरियड सो फ्रॉम द एंशियंट पीरियड टू द टूडेज वर्ल्ड ज्योमेट्री इट्स बीन पार्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ इट इज बेनिफिटिंग ह्यूमन लाइफ इन सो मेनी वेज इन एंशियंट पीरियड वट पीपल डू दे ट्राई टू यूज द ज्योमेट्री to make the granaries you can say and to make the canals in such a way to you can say manage the canals in such a way so that during floods water should not overflow and their villages and their places should remain safe right then so many eras they have come right egyptians they have come they have taken the geometry according to their own approach what egyptians they used to do egyptians kya karte the egyptians they take the statements and they don't they are not interested in finding the truth behind the statement they use the statements as it is to you can say develop the other results right then egyptians greeks come So Greeks ने क्या किया Greeks they were in habit of developing the truth behind the statement. So I told you Greek mathematician Thales he has developed so many theorems and he has given the proof of the theorems and the truth behind the statement also. One example I have quoted there as he has explained he has given the proof that why circle is divided by the diameter into two parts. Similarly, Thales, one of the student Pythagoras, he has given us the Pythagoras theorem, so many properties with proper logic and the proof, right? जो इजिप्टियन थे वो प्रूफ्स में यकीन नहीं रखते थे वो कहते थे ये स्टेटमेंट से आप इनको यूज कर सकते देन आई अगेन केम बैक टू इजिप्टियन एरा व्हाई सो बिकॉज़ माय चैप्टर इज यूक्लिड ज्योमेट्री एंड यूक्लिड ही बिलोंग्स टू इजिप्ट सो यूक्लिड की अप्रोच भी वही रही जो इजिप्टियंस की थी सो यूक्लिड ने भी कुछ स्टेटमेंट्स को कुछ यू कैन से डेफिनेशंस को कुछ ज्योमेट्री के वर्क को गैदर किया और उसको अपनी बुक्स में जो है प्रिंट कर दिया दैट मींस ही इज नॉट गिविंग अस प्रूफ ऑफ एनीथिंग ही इज जस्ट गिविंग अस सम डेफिनेशंस सम एक्सियम्स सम पोस्टुलेट्स व्हिच आर टू बी एक्सेप्टेड एज इट इज विदाउट एनी प्रूफ राइट तो उसके बाद मैंने डेफिनेशन स्टार्ट की जो कि हमने यूक्लिड की बुक्स में से उठाई है वैसे भी हमें पता है लाइन सेगमेंट सर्कल एंड ऑल दैट देन आई हैव एक्सप्लेन दैट हाउ ही हैज शिफ्टेड टुवर्ड्स एक्सियम्स
उसने एक्सियम्स किसको बोला? दोस स्टेटमेंट्स विच डोंट नीड एनी प्रूफ, जनरल नोशन विच आर ट्रू फॉर ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द यूनिवर्सल यूनिवर्स इज आर नोन एज एक्सियम्स. देन ही हैज डिवाइडेड इट इनटू द टू पार्ट्स, वन इज द एक्सियम, अनदर इज पोस्टुलेट. पोस्टुलेट आर द एक्सियम विच आर रिलेटेड टू ज्योमेट्री, जबकि एक्सियम सिंपल एक्सियम दे कैन डील विद द एनी पार्ट ऑफ द यू कैन से मैथमेटिक्स, एनी फील्ड ऑफ द मैथमेटिक्स एंड मोर ओवर एनी फील्ड ऑफ द वर्ल्ड, राइट. देन एक्सियम पोस्टुलेट को हमने डिफ्रेंशिएट किया, एक्सियम की डेफिनेशन की, उसके बाद एक्सियम्स एक्सप्लेन किए, पोस्टुलेट की डेफिनेशन, पोस्टुलेट्स को एक्सप्लेन किया, राइट. एंड द एंड आई हैव टोल्ड यू थ्योरम्स, राइट. थ्योरम्स आर दोज स्टेटमेंट्स व्हिच रिक्वायर्स प्रूफ. इस चैप्टर को करने के बाद अब हमने ट्राइंगल चैप्टर शुरू करना है, उसमें आप देखोगे हम थ्योरम्स करेंगे और आप यू विल नोटिस कि इन प्रूविंग द ट्रूथ ऑफ दोज थ्योरम्स, इन प्रूविंग दोज थ्योरम इन देयर प्रूफ्स, आई विल यूज डेफिनेशंस व्हाट यूक्लिड हैव सेड, आई विल यूज सम एक्सियम्स, आई विल यूज सम पोस्टुलेट्स, एवरीथिंग विल बी यूज्ड व्हेन वी आर गोइंग, वी विल डू द प्रूफ ऑफ द यू कैन से थ्योरम्स, राइट. So this is all about the chapter. I will put the notes of the concepts only. Questions you can do yourself today. So make the notes and accordingly defaulters, please send your homework and please regularly attend your classes. ठीक है? So कल शुरू करेंगे नया chapter. Here I'm going to end the meeting.